कभी सोचा है उंगलियां बजती क्यों है, क्लिक क्लैक वाली आवाज आती कहाँ से यूं ही। लोग बोलते जॉइंट टूटेगा आर्थराइटिस हो जाएगा, पर असली सीन क्या है कोई सच बताएगा। जॉइंट्स के बीच होता एक फ्लूइड इनसाइड, लुब्रिकेशन का किंग सिनोवियल वाइब। इस फ्लूइड में गैसेस रहती डिसॉल्व, स्ट्रेच करते ही स्पेस थोड़ा इवॉल्व। प्रेशर जैसा ही गिरता पाप बबल फट जाता, आवाज वही होती जॉइंट तो चिल ही रहता। कार्टिलेज सेफ लिगामेंट्स फाइन, बॉडी का सिस्टम डिजाइन डिवाइन। आवाज के लगे पर डैमेज नहीं, साइंस का सीन ये गैस कोई सही नहीं। क्रैक करना ठीक पर रोज रोज नहीं, लिमिट में रखना डोसेस। हैबिट बन जाए तो सही नहीं, हैबिट बनाना पड़ता है। एक बार पॉप के बाद 20 मिनट की डिले, बबल डिजल होके ही आती नेक्स्ट प्ले। और हाँ, जो बचपन से सुनते आए सब गलत था, आर्थराइटिस का लिंक साइंस बोलता बिल्कुल भी नहीं था। रील को सेव कर, साइंस को स्टैक कर, फॉलो साइंस ऑन बीट्स, नॉलेज को ट्रैक कर। कॉमन पॉप गैंग अगर तू भी करता क्रैक, वाइब को स्प्रेड कर, साइंस को मेक इट स्मैक।